दिनों बाद वीडियो आया है तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। तो आज इस वीडियो में देखिए, ये मेरे पास एम्पलीफायर है और ये मेरे स्पीकर है 8 इंची के, आप देख सकते हो। ये मिड है और ये देखिए हाई ट्रैवल भी देता है। इसकी मैंने कौन बदल दी, इसमें लगी थी वाली डस्ट कैप, लेकिन मैंने डुअल वॉश कर लगा दी है ताकि अच्छे ट्रैवल आए। अब ये चलिए इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट करते हैं कैसा साउंड आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा प्लग लगा हुआ है, इसको ऑन कर लेते हैं। तो हमारा एम्पलीफायर ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर हम पहले इसका रिमोट ले लेते हैं ताकि आवाज़ तेज़ करने के काम आए। यहाँ पर दूसरा फ़ोन नहीं है, इसकी वजह से मैं पेन ड्राइव से इसको चला रहा हूँ। तो यहाँ पर हम इसको साइड में रख लेते हैं। बताइए क्वालिटी कैसा आ रहा है। काफ़ी अच्छा बजता है, अगर आप रियल में हो तो आपको पता चलता है क्वालिटी कैसा आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए मेरा साउंड ब्लूटूथ में आया, तो इसको मैं लगा देता हूँ। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में ओपन करके भी दिखाएंगे क्या क्या मटेरियल है। तो यहाँ पर हमारा चल गया साउंड। तो पहले हम लगा लेते हैं साउंड टेस्टिंग वाला। यहाँ वॉल्यूम खुले। अब चलिए इसको ट्रैवल को बढ़ाते हैं। वॉइस क्वालिटी एकदम नंबर 1 आ रही है इस एम्पलीफायर में, और स्पीकर भी काफ़ी अच्छे लगे। आपको मैं स्पीकर एक दिन खोल के भी दिखाऊंगा कौन से स्पीकर क्या लगे। मिल्टन के स्पीकर हैं, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी देते हैं। साउंड क्वालिटी में कोई कमी नहीं है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके चले जाए और सब्सक्राइब करके चले जाए ताकि और भी नए वीडियो आते रहें अच्छे। इससे मिलते हैं, बाय बाय।